हेलो दोस्तों, आज हम ऐसे ही मकान बनाने वाला है जो आप देख रहे हो। तो हम शुरू करते हैं मकान की तैयारी। ये पहले अपने को एक गाड़ी चाहिए होगा। ये गाड़ी का बहुत ही खतरनाक काम है। तो ये टायर जोड़ दिया, इसका तैयारी कर लेते पहले। ये केबिन है, इसको केबिन का जोड़ लिया। इसके बाद यहाँ हम शुरू करते हैं इसके काम मकान बनाने के लिए। तो ये कहाँ लगेगा? इधर लगेगा। तो ये नीचे। चलो अभी स्टार्ट करो, शुरू करते हैं। चलते भाइयों। ये डीजल डालना पड़ेगा। वाह, हाँ पहले डीजल डालना जरूरी है क्योंकि एक मकान बनाने के लिए। हाँ हाँ हाँ, हो गया, फुल कर दिया टैंकी अपना फुल। चलो अभी हम शुरू करते हैं। ये पेड़ हटाने के लिए। वाह, इतना सारे पेड़ मानना पड़ेगा। चलो ये डंपर आ गया, ट्रक डंपर। तो इसमें सारे पेड़ चढ़ा दो। वाह, खत्म खत्म। अभी और क्या काम रह गया अपने दोस्तों? इस पर अपने को दूसरा गाड़ी चाहिए पत्थर तोड़ने के लिए। जो कि पत्थर दिखाया था आप लोगों के पास, वो पत्थर। चलते अभी ये गाड़ी लेके। ये पत्थर तोड़ने वाला। ये कचरा कौन फेंका रास्ते पे साले? चलो अरे रास्ते पे सब्जी मिल गया। ये तो सब्जी, पत्ता गोभी, टमाटर, ये क्या गाजर। तो और चलते आगे। बहुत ही स्पीड चल रहा है ये तो गाड़ी, कमाल का गाड़ी यार। ये आ गया, ये आ गया पत्थर तोड़ने वाला। पत्थर तोड़ेंगे, इसके पास मकान बनाएंगे। आज मकान तो पक्का बनाएंगे इसका। वाह, पत्थर बहुत खतरनाक तोड़ रही है। तो चलो अभी पत्थर तोड़ने के बाद इस गाड़ी का खराबी आया तो हम इसको रिपेयर करेंगे। पहले इसका रिपेयर करेंगे, इसके बाद दूसरा गाड़ी देखेंगे। हाँ, ये कलर छूट गया इसका, पहले कलर निकाल लेता हूँ। उसके बाद इसमें लगाएंगे, क्या लगाएंगे या पेन। वाह, ये पेन क्या है? ये कौन सी पेन है? जरूर बताना दोस्तों, अगर वो पता है तो। हाँ, ये कंप्लीट। वाह, वेरी नाइस, गुड। चलो अभी शुरू करते आगे और आगे और आगे और आगे और आगे। दोस्तों अभी दूसरा गाड़ी आया, ये है बुलडोजर। अभी बुलडोजर से हम काम चलाएंगे क्योंकि बुलडोजर का बहुत ही जरूरी है। उधर पत्थर हटाने के लिए पत्थर हटाएंगे, उसके बाद हम उधर गड्ढा खोदेंगे, उसके बाद उधर घर मकान बनाएंगे, बिल्डिंग बनाएंगे, सब कुछ रेडी। तो आज अगर रेडी भी नहीं होगा, कल जरूर हो जाएगा दोस्तों इस वीडियो पर। तो आप देखते रहे अपना इस वीडियो। तो हम अभी पहले इसको फ्यूल डालेंगे। फ्यूल डालने के बाद हम काम के लिए चलेंगे। चलो ये नाम क्या है? बुलडोजर। बुलडोजर से हम बहुत काम करेंगे। अरे यहाँ तो भाई जंगल दिखाई दे रहा, हरा भरा। अरे भाई, ये तो तोड़ दिया, ये तो खोद दिया। अरे ये खोद दिया, जंगल भी साफ कर दिया। वाह, एकदम से साफ हो गया, बिल्कुल साफ कर दिया जंगल हटा के। अभी हम इसका क्या है, खत्म हो गया इसका काम। तो देख के देखते इसका क्या कर सकते हैं। अभी रिपेयर करने के लिए चलेंगे, वॉश करने। ये रास्ते पे, हाँ रास्ते पे लोग जैसे क्रॉस करते हैं ना, बिल्कुल गाड़ी रुक के करना चाहिए। ये तो बहुत ही अच्छी बात है। तो चलो हम आगे चलते हैं, वॉश करेंगे, रिपेयर करेंगे। इसका क्या काम कराएंगे? तो इसका वॉश करेंगे क्योंकि गंदा हो गया। ओ इतना मिट्टी लगी, बहुत ही मिट्टी लगी है। चलो ब्रश घुमाओ, खत्म खत्म खत्म। ब्रश से काम हो गया, खत्म। ब्रश घूम गया तो अपना काम खत्म हो गया। तो हम शुरू करते हैं दूसरा काम। तो अभी हम दूसरे कर देखेंगे। वाह, ये जेसीबी आ गया, जेसीबी आ गया। हाँ, इसका तैयारी करो, इसके बाद हम शुरू करते हैं अगली कार्रवाई। चलो शुरू करते हैं। आगे क्या है ये पहले जोड़ लेते हैं। हाँ, ये टायर
टायर चुरो। हाँ, दोनों टायर रेडी है अपने गाड़ी। हाँ, ये ब्रेक है, इसके बाद ये रह गया। चलो अभी हम रेडी है जाने के लिए तैयार। अरे ये तो बहुत ही कमाल है। ये नीचे गड्ढा आ गया, देख लेना। वाह, हो गया। चलो अभी हम देखते हैं क्या कर सकते हैं। ये नीचे गड्ढा पानी है, पानी वाटर। आओ, ऐसे ही लगा के पानी रास्ते पर हटा सकते हैं। ये तो बिल्कुल अच्छी बात है। तो हम पहुंच गया है अपनी जगह पर। तो ये क्या करने वाला है? ये गड्ढा खोदने वाला है। ओह हो। अच्छा, बिल्डिंग बनाने के लिए तो गड्ढा तो खोदना पड़ेगा। हाँ, गड्ढा खोद दिया। ये बहुत जल्दी गड्ढा खोद दिया। गाड़ी बहुत कमाल का है। इसका काम खत्म है। अभी कहाँ जा रहे हो? ओ, रुको, ट्रेन आने वाला है। ट्रेन आ गया। ट्रेन आ रहा है या ये ट्रेन क्रॉस कर रहा है। चलो अभी जाने की तैयारी है। अभी क्या करेंगे? इसका रिपेयर ही करेंगे पहले। रिपेयर करने के बाद नहीं, वॉश करने वाला है। इतना गंदा हो गया। हाँ, पहले वॉश करेंगे। इसको वॉश करने के बाद इसका काम तमाम मतलब खत्म। पानी डालो। ये हो गया अपना गाड़ी रेडी। जेसीबी का काम खत्म। अभी दूसरा क्या है दोस्तों? अभी हम दूसरे गाड़ी लेने वाला है। ये है ट्रक, मतलब डंपर क्या काम करेगा अपने के लिए? ये क्योंकि सामान लाने के लिए काम करेगा। सीमेंट वगैरह वगैरह क्या सब कुछ लेके आएंगे इसी से, क्योंकि मकान बनाने के लिए अपने को बहुत ही जरूरी है डंपर। तो ये डंपर का पहले रेडी करते हैं। टायर जोड़ दिया, केबिन जोड़ दिया। अभी ये पीछे वाला बम्पर क्या बोलती है इसको, ये जोड़ दिया। तो दोस्तों हम आगे चलते हैं। ये तो फ्यूल डालना पड़ेगा। चलो फ्यूल नीचे डालो। हाँ, टंकी पर। हाँ, उधर ही टंकी है। चौक पूरा फुल हो गया, फुल टंकी। चलो तो हम शुरू करते हैं इसका काम। क्या करते हैं आगे? क्या करते हैं? या करते तो आ गया। ओह, ये तो सीमेंट लग के आ गया। सीमेंट डालो। यो, और सीमेंट डालने के बाद यहाँ क्या करेंगे? तो दोस्तों अपना मकान पूरा नहीं हुआ, बस कल पूरा कर लेंगे। और अपना वीडियो देखते रहे। तब तक हम इसका पहले धो लेंगे। क्या करेंगे? वॉश करेंगे। गाड़ी को वॉश करने के बाद फिर इसको हम गैरेज में लगाएंगे। ये क्या गया? जहाज। वाह, ये ब्रिज भी ऊपर नीचे होता है। कमाल का ब्रिज है ये तो, बहुत ही कमाल का है। चलो भाई, क्या हो गया? इधर क्यों रुक गया? ब्रिज के सामने नहीं जा रहा है, आगे नहीं जा रहा। या जाएगा। ये गाड़ी जाएगा। किस तरफ जाएगा? ये पहले वॉश करेंगे। चलो वॉश करते हैं गाड़ी का। पहले गाड़ी को वॉश कर लेते हैं। वॉश करने के बाद इसे हम गैरेज में रख लेंगे। फिर कल से शुरू करेंगे काम। इस वीडियो पर इतना ही था। तब तक बाय बाय दोस्तों। फिर कल मिलेंगे ये अपने वीडियो पर।